हमारे पर्स में 20,000 रुपया हते कहाँ गए? हमारे पर्स में 20,000 रुपया हते खुशी कहाँ गए बे? कुछ सुनाई नहीं पड़ रही, क्या कह रहे? हमारे पर्स में 20,000 रुपया हते कहाँ गए? कच्चू बिल्कुल सुनाई नहीं दे रही, तुम्हें विश्वास नहीं हो रहा हूँ। इतने आओ, तुम इतने आओ। रात के 3 बजे ऑनलाइन रह के कौन से बात हो रही थी? का? रात के 3 बजे ऑनलाइन व्हाट्सएप पे कौन से चैटिंग हो रही थी? सही में नहीं सुना पा रहे थे यार, तुम तो सही कह रही थी। कच्चू नहीं सुना पड़ रहा।